नाउ यू आर एबल टू सी इट और नॉट? हाँ दिखाई दिया। ओके ओके ओके, जस्ट लिसन, जस्ट लिसन, दैट व्हाट इज रेंज? तो यू कैन से दैट रेंज इज अ क्लास, रेंज इज अ व्हाट, रेंज इज अ क्लास, रेंज इज अ क्लास, पॉइंट नंबर वन. सेकेंड थिंग अबाउट द रेंज, व्हाट यू कैन टेल दैट रेंज इज अ सीक्वेंस. I will tell you that what is sequence, but for the time being, just not it. Range is what? Range is the sequence. Third point that I would like to add in the range definition of range, that range is what? Range is an iterable object. Iterable object. Now for the time being, you will ask that what is class? What is sequence? What is iterable object? These are the things which you have heard, I think, new. So just let me ask you, when in a cell, when you try to type, suppose you have created a variable x equal to 4. Okay. And when you try to print the type of x. Okay, let me show you. And I have pressed enter. You see that class int. These words class you have seen before. But what is a class? That you don't know. Okay. So basically from here you can understand that int is a type of class. Matlab ki int wala cheez matlab hai kuch. Int wala cheez hai, int wala ka ek alag hi class hai. फ्लोट वाला का एक अलग ही क्लास है. सारे के सारे फ्लोटिंग एक क्लास के अंतर्गत आते हैं. सारे के सारे इंटीजर वैल्यू रिसाइड्स इन वन टाइप ऑफ क्लास, है ना. तो देयर आर वेरियस टाइप्स ऑफ क्लासेस इन अ पाइथन, लाइक इंटीजर, डिफरेंट डाटा टाइप, डिफरेंट क्लास, यू कैन से दैट. ओके, सो रेंज इज आल्सो टाइप ऑफ क्लास. इसका मतलब कि रेंज एक डाटा टाइप है, उनका एक अलग ही क्लास है पाइथन में. जिस तरह का इंटीजर का एक अलग क्लास है कि इंटीजर वाला चीज को अलग करके रखें, तो रेंज वाले चीज को भी अलग करके रखा गया है. एंड रेंज इज आल्सो अ व्हाट, अ काइंड ऑफ क्लास इन अ पाइथन. ओके, सेकंड थिंग इज व्हाट, व्हाट इज सीक्वेंस? वी हैव हर्ड दिस वर्ड सीक्वेंस नाउ इन अ क्लास 12, है ना. सीक्वेंस एंड सीरीज, इवन दिस चैप्टर वी हैव लर्न इन द क्लास 11, सीक्वेंस एंड सीरीज. So in the sequence and series, basically from what we will deal, what we have to deal, we have to deal with a kind of number that follows some kinds of rules and regulations, like 2, 4, 6, 8. It is what? It is nothing but an arithmetic progression. So it is a kind of sequence, means it is following some sorts of rule, and a collection of the data, you can say that is said to be what? Sequence means a collection of data. Which is interconnected. Just listen, a collection of data or number which is interconnected by a certain rules, you can term it as a sequence. So range is basically a what? Sequence. When I will use range, you will understand. But for the time being, just learn that range is a kind of what? Sequence. And sequence, you know very well. What is sequence? A collection of the data interconnected by a certain kinds of what? Rule. Third thing was what? Range is an iterable object. Then what is the meaning of iterable? Iterable means loop. Iterable means what? Loop. So for the time being, just listen. I told that range is a sequence. Range sequence. Hai. It means what? Range is a collection of various types of data. Means suppose I have given the range 2 to 10. So in the range of 2 to 10, how much number is there? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Right? तो इतने सारे नंबर्स एक पर्टिकुलर जगह पे आ गया. अब मुझे हरेक जितने भी नंबर्स आए 2 से लेकर 10 तक में, हरेक मेंबर्स को एक एक करके, हरेक मेंबर के साथ हम एक एक फॉर्मूला लगाना चाह रहे हैं या फिर उस पर काम करना चाह रहे हैं, तो हरेक नंबर को मुझे जरूरत पड़ेगी ना कि एक्सेस करूं और हरेक मेंबर के साथ सेम काम हो जाए. मैं चाहता हूं कि 2 से लेकर 10 तक में सब में मैं दो दो ऐड कर दूं और उसको एक जगह रख दूं. तो मुझे क्या करना पड़ेगा, 2 को एक बार लाना पड़ेगा अपने लिस्ट से, फिर 3 को लाना पड़ेगा, उसमें 2 जोड़ना पड़ेगा, फिर 4 को लाके 2 ऐड करना होगा.
तो एट्रेबल ऑब्जेक्ट क्या होता है कि एट्रेबल मीन्स वट यू कैन एक्सेस इट बाय वन, यू हैव ए कलेक्शन ऑफ डाटा एंड यू कैन एक्सेस इट वन बाय वन. सो रेंज इज अ डाटा टाइप विच अलाउ यू, विच गिव्स यू अ काइंड ऑफ अपॉर्चुनिटी टू एक्सेस द इच एंड इच इंडिविजुअल एलिमेंट एंड परफॉर्म सम काइंड्स ऑफ व्हाट एक्सपेरिमेंट यू कैन से दैट, और परफॉर्म सम काइंड्स ऑफ वर्क. ओके, लेट मी गिव वन एग्जाम्पल. और वन मोर थिंग अबाउट द रेंज. दैट रेंज इज व्हाट? रेंज इज अ ग्रुप ऑफ व्हाट? इंटीजर ओनली. यू कांट से दैट रेंज मैं 2.5 से लेकर 8.5 तक जाऊंगा इन अ पाइथन. इट्स नॉट लाइक दैट. व्हाई? इफ यू विल से दैट व्हाई दिस टाइप्स ऑफ अरेंजमेंट हैव डन दैट इट कंटेन्स ओनली इंटीजर वैल्यू, सो आई हैव नो आंसर. मींस हु डेवलप्ड द पाइथन? हु हैव डेवलप्ड द पाइथन? कैन एनीवन टेल? इफ यू कैन रिमेंबर द फर्स्ट लेक्चर, जस्ट टेल मी हु डेवलप्ड द पाइथन. फॉर द टाइम बीइंग जस्ट आई एम आस्किंग. रोसम Who Rosam means? Full name you have to say. वेंडे वेंडे रोशन था शायद. Okay. Any more? Any more Gaido persons? Van Rossum. Gaido Van Rossum. Yeah, Guido Van Rossum. Right. So Guido Van Rossum was the person who made the Python. So he arranged some kinds of data type which contains only integer. So what we can do? We can do nothing now. So range is a group of what? Range is a group of what? Integer. Range is a group of what? Integer only. You can't say that range is a group of integer. Integer only. Okay, right. Okay. Now the question is that how to create range? You will ask now how to create range. Will say that I understood that range is this and that. Okay, so how will I create a range? You know, let me show you that how to create what range. Okay, let me open the Python file and let me show you. So I have given a name. Suppose my name is Karthik. So I have taken the k variable. In the k variable, what you will write? Range. This is a data type range, and you will put what? Parenthesis means close bracket, small bracket, and inside small bracket you will write 1, 10. Just see for the time being. Just see what I have done. I have created a variable. Then in the variable I have assigned a range functions, and inside the range functions I have given the two arguments. Now you will tell that what is arguments, है ना? तो functions के अंदर जो हम डालते हैं उसको बोलते हैं arguments. Okay, so this is a basically the two arguments that I have passed inside the range functions, right? So what will it do? Let's see. And after the second line, I am printing the value of k. So let's see what will happen. Let me save it and run it. You will see, है ना? It's showing nothing. It's showing range 1 से लेकर 10. Means it is exactly printing range 1, 10. It is nothing doing, है ना? Means it is doing no, it's doing no work. Okay. Okay, right. So what I will do basically, for the time being, just to listen. For the time being, just listen. Come on the cell, okay, and you just write range 1, 10, and just put the and just put what this type, and just print. I am doing it in a cell, not in a file. And previously, I was doing it in a file, right? And just print k. It is doing same kinds of work. है ना? रेंज 1 से लेकर 10. तो ये मेरा रेंज बना क्या? ये तो वही प्रिंट कर रहा है जो कि वेरिएबल पे हम डाले के इक्वल टू रेंज 1 से लेकर 10, वो प्रिंट डायरेक्ट कर दिया, है ना?
तो वो काम नहीं किया है ना, इट्स नॉट डूइंग अ काइंड ऑफ वर्क. वन से लेकर टेन तक प्रिंट होना चाहिए लेकिन हो नहीं रहा. तो रेंज इसका मतलब कि सिर्फ वेरिएबल पे रख देने से यू कांट एक्सेस द ईच एंड एवरी मेंबर्स ऑफ द ईच एंड एवरी मेंबर व्हिच रिसाइड्स इनसाइड्स द रेंज फंक्शन है ना. तो दैट्स व्हाई आई हैव टोल्ड अ वर्ड रेंज इज एन एट्रिवल ऑब्जेक्ट. इट मींस व्हाट, यू कैन एक्सेस ईच एंड एवरी एलिमेंट इनसाइड्स द रेंज फंक्शंस, बट द यू नो व्हाट द something different you have to perform. It's not like that you will print k and it will print it and it will print all the value. So what we can do, you have to apply a loop for I in k. K is a variable which contains the range functions, and in that k I am performing some kinds of loop फॉर आई इन द के. तो आई क्या करेगा, हर एक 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 को लेते जाएगा के से, एक बार में फॉर वाले वेरिएबल पे. आई क्या, एक वेरिएबल ही तो है, तो फॉर में आई वाला वेरिएबल एक एक एलिमेंट को के से लेते आता है और वो प्रिंट करते जाता है. तो आई विल राइट प्रिंट आई. यहाँ पे आई अब क्यों लिखे, क्योंकि आई में ही तो पहला वाला चीज के का पहला वाला चीज आई पे आया है और वो चीज प्रिंट हो जाएगा. फिर से ऊपर लूप चलेगा, जब तक के का सारा एलिमेंट प्रिंट नहीं हो जाएगा वो चलते रहेगा लूप. तो इसीलिए यहाँ पे आई लिखते हैं, के नहीं लिखते. तो फॉर आई मतलब आई का पहला एलिमेंट, के का पहला एलिमेंट आई में आएगा पहली बार और वो प्रिंट हो जाएगा. फिर सेकंड टाइम सेकंड एलिमेंट आई में आएगा और हमने सेकंड एलिमेंट को प्रिंट कर दिया, फिर थर्ड वाले को, फिर फोर्थ वाले को. तो जब तक सारा एलिमेंट खत्म ना हो जाए तब तक वो काम करता रहेगा फॉर वाला लूप. राइट, एंड लेट मी सेव इट एंड रन. Just see for the time being. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. But observe, just observe. That when I have passed the two arguments, 1 and 10, it's okay that it's starting from the 1. But the end point, it's not showing. Means 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10 is not here. So just for the time being, just remember that in the range functions, if you have this last term is not printed, it's a rule you have to remember, hai na, you have to give no arguments to your mind that kaise hua, wo banane wale ne banaya, hai na, to mujhe isme dimag nahi lagana, but ye last wala nahi aata hai, to ye last wala agar jadi karna hai to 11 tak jao, kaam khatam, dimag kya lagana. Let me save it and run. 1 2 3 4 5 6 7 8 9, right. तो इनमें दो आर्गुमेंट्स पास किए तो इन्होंने इस तरीके से काम किया. ठीक है, अब मैं चेंज कर रहा हूं. अब मैं इसी को क्या कर रहा हूं, सिर्फ मैं 11 पास कर रहा हूं, एक ही आर्गुमेंट्स डालते हैं और देखते हैं फॉर द टाइम बीइंग व्हाट्स हैपन. ओके, यू सी इट इज स्टार्टिंग फ्रॉम 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. सो पहले 1 से स्टार्ट हो रहा था, अब 0 से स्टार्ट कर दिया वो. तो जस्ट रिमेंबर अगर यदि आप एक आर्गुमेंट्स डालोगे, इफ यू विल पास वन आर्गुमेंट्स इनसाइड द रेंज फंक्शंस, इट्स ऑलवेज स्टार्ट फ्रॉम व्हाट जीरो. और कहां तक जाएगा, हमेशा एक कम तक जाएगा, वो तो पहले भी काम करता था. अभी नया काम क्या, कि एक आर्गुमेंट्स करने पे वो जीरो से स्टार्ट हो जाएगा. तुम कहीं से मतलब कुछ भी दो, 56 दे दो, वो जीरो से स्टार्ट कर देगा. तो एक आर्गुमेंट्स करने पे इट विल स्टार्ट फ्रॉम द जीरो और its last will be what, a number less than what you have putted inside the range function. To do mein kaise kaam kiya, ek mein kaise kaam kiya, pata chala, right? Just tell me yes or no. Yes. Okay, right. Okay, that's good. Now I am putting the three arguments. Okay, let me put 10 here, or just say 11, and let me put here 2. So what it will do, just let me save it and run. Just see 1 3 5 7 9, just observe and analyze that what sort of working it is doing when I have put it the three arguments inside the range function. Just observe, pehla se shuru kiya,
ठीक है, उसको जाना है 11 तक, उसको जाना है 11 तक। शुरू कहाँ से करेगा? 11, एक वन से, इट विल स्टार्ट फ्रॉम द वन, इट हैव टू गो अप टू 11, बट इट विल इंक्रीमेंट, इस टाइम इट विल इंक्रीमेंट इट्स वैल्यू बाय टू, मतलब एक से स्टार्ट करेगा, उसमें अपने आप को एक स्टेप, मतलब दो दो स्टेप क्या करेगा, जोड़ते चलेगा। जैसे वन वन में टू जोड़ दो, थ्री हो गया, थ्री में टू जोड़ दो, फाइव जोड़ दिया, फाइव में टू सेवन। सो इट विल इंक्रीमेंट द फर्स्ट वैल्यू बाय टू एंड देन प्रिंटिंग इट इन अ सेम मैनर। ओके, सो यू इफ यू हैव टू परफॉर्म अ डिफरेंट काइंड्स ऑफ अरिथमेटिक प्रोग्रेशन, यू नो लाइक फोर स्टेप्स एंड यू हैव टू गो वेरी लास्ट नंबर लाइक 100। ओके, सो यू कैन परफॉर्म इट, लेट मी सेव इट एंड रन एंड शो यू, जस्ट सी हियर फॉर द टाइम बीइंग, है ना, इट्स डिफरेंस, कॉमन डिफरेंस इज 4444 एंड इट इज स्टार्टिंग फ्रॉम द वन एंड इट्स एंड्स टू वेयर 97। 97 में 4 अगर यदि ऐड करेंगे तो इट विल 101 ना, तो दैट विल आउट ऑफ रेंज एंड दैट्स व्हाई इट्स नॉट शोइंग, मींस आफ्टर 100 इट विल नॉट शो, राइट? सो हाउ द थ्री, हाउ द वन आर्गुमेंट्स वर्क, हाउ द टू आर्गुमेंट्स वर्क, हाउ द थ्री आर्गुमेंट्स वर्क, ये काम करेगा। अब ऐसा नहीं कि ये काम पूरा बढ़ाते चलो, पांच आर्गुमेंट्स डाल दो तो ये काम नहीं करेगा, तीन आर्गुमेंट्स तक काम करेगा। इट विल शो यू एरर, लेट मी रन इट, इट विल शो यू एरर, आई थिंक टाइप एरर है ना, व्हाट काइंड ऑफ एरर, जस्ट ऑब्जर्व, एरर रह गया आ गया तो उसको भी ऑब्जर्व क्या करो, जस्ट सी, रीड ईच एंड एवरी इंफॉर्मेशन दैट इज गिवन इन द रेंज एरर, जस्ट सी द व्हाट टाइप ऑफ एरर, इट इज अ टाइप ऑफ टाइप एरर, है ना। आई हैव मेड अ मिस्टेक, आई हैव मेड अ मिस्टेक, व्हाट काइंड ऑफ मिस्टेक आई हैव मेड, जस्ट सी, जस्ट रीड इट, रेंज एक्सपेक्टेड एट मोस्ट थ्री आर्गुमेंट्स, जस्ट सी हियर, उन्होंने लिखा कि रेंज को तीन आर्गुमेंट्स एटमोस्ट, प्रोबेबिलिटी में पढ़ा था ना, एटमोस्ट ज्यादा से ज्यादा तीन ही चाहिए था भाई, आपने दे दिया कितना, फोर, वो ज्यादा से ज्यादा तीन ही एक्सेप्ट करता है, आपने दिया फोर, वो तो गड़बड़ वाली बात हो गई ना, है ना, तो वही चीज है। तो आप तीन आर्गुमेंट्स डाल सकते हो, तो मैंने बता दिया एक वाला भी, दो वाला भी, तीन वाला भी। इफ यू हैव एनी डाउट जस्ट आस्क मी, फील फ्री टू आस्क, इफ यू जस्ट वॉन्ट टू डिस्कस एनीथिंग मोर यू कैन आस्क। नथिंग, हेलो, हाँ बोल, लेकिन 1, 2, 4 अगर देंगे तो क्या होगा? 1, 2, 4 ऐसे क्यों देंगे डाटा? पहले सोच के देखो, तुम्हें जाना कहाँ से कहाँ तक, वन वन से शुरू करना है, मैंने बताया कि पहला वाला शुरू होता है, जाना है दो तक, चार का स्टेप ले रहे हो, ये कौन सा काम कर रहे हो? ऐसा भी काम करो जो कि उनको भी मतलब, ये तो पूरा गलत वाला चीज हमने डाल दिया ना, ये स्टेप ही होता है, पहला है स्टार्टिंग पॉइंट, ये है एंड पॉइंट, और तुम बोल रहे हो चार का स्टेप ले लो, लेकिन चार का स्टेप जैसे लोगे तो कोई एलिमेंट आएगा ही नहीं उसके अंदर, आएगा क्या? एक से लेकर दो तक जाना है, और तुम बोल रहे हो कोई एक स्टार्ट करो और उसको चार बढ़ाते चलो, तो उसके अंदर एक ही एलिमेंट आएगा, वन वन ही आएगा ना। सर रन करके इसको देखो क्या होता है, वन आया, तो काम किस तरीके से कर, हम क्या डाटा डालेंगे वो मुझे पहले ही समझ में आनी चाहिए कि वन क्यों आया, वन से स्टार्ट किया बेचारा। अब बोल दूसरा नंबर क्या क्या लेता है, वो फोर ऐड करता, फोर ऐड करता तो हो जाता फाइव, लेता वो फाइव, लेकिन बोल दिया तूने कि दो तक ही जाना है भाई, तो उसके पास एक ही बचा ना, एक ही नंबर को वो डिस्प्ले करेगा, है ना। ओके, एनीथिंग मोर यू वांट टू एक्सपेरिमेंट? ना, ओके ओके, दैट्स ओके फॉर द टाइम बीइंग, जस्ट लिसन, यू कैन मॉडिफाई इट, लाइक यू नो सपोज हियर आई एम गिविंग इट 2 एंड हियर आई एम गिविंग द 15 एंड इफ यू डोंट वांट टू चेंज द लाइन, व्हाट शुड यू राइट? यू शुड राइट द एंड फंक्शन ना, एंड कीवर्ड के बारे में तो बताए थे ना, स्पेस लगा दो एंड सेव इट एंड रन। अब इसको मॉडिफाई करते रहो, 13579, देखो जिस तरीके से हम अर्थमेटिक प्रोग्रेशन लिखते हैं कॉपी में उसी तरीके से आ गया, है ना, तो आप इसको इस तरीके से लिख सकते हो, ठीक है। अब तुम लोगों के साथ एक्सपेरिमेंट करता हूं मैं।
अब बताते चल रहा हूँ, इसको मैं डिलीट कर रहा हूँ, फिर से इसको रन करते हैं। ठीक है, मैं लिख रहा हूँ क्या पता है, देखो R1 इक्वल टू रेंज एक लिया मैंने और एक रेंज वाले फंक्शंस को यूज किया और मैं जा रहा हूँ 1, 16, 2 सॉरी 15 डाल दिया, एंटर प्रेस करेंगे तो क्या होगा, क्या क्या आंसर आना चाहिए? आंसर नहीं आएगा। अच्छा जस्ट ऑब्जर्व हियर, मतलब कहने का मतलब तुम आंसर बताओ, यहाँ तो आंसर नहीं आएगा। ये मतलब मान के रखो कि 116 दो रखते यहाँ पे, तो इस वाले वर्ड से क्या क्या आंसर आना चाहिए? तो 1 आना चाहिए था, 3 आना चाहिए था, वही ऊपर वाला, हाँ ऊपर वाला जो आंसर है वही आता, फिर लास्ट में 15 आ जाता। ठीक है। मैं यहीं से एक्सपेरिमेंट करता हूँ, तब तुम लोगों को समझ में आएगा अच्छे तरीके से। अब मैं लिख रहा हूँ शुरू वाला दे रहा हूँ, अच्छा एक चीज और, 10 और यहाँ पे दे रहा हूँ 1 और यहाँ पे दे रहा हूँ माइनस। एक चीज और, पहला वाला ये शुरू करेगा 10 से, जाना कहाँ तक, 1 तक जाना है, और हमने क्या बोला, एक एक घटाते चलो, अब एक एक घटाते चलो, तो ये क्या क्या प्रिंट करेगा, 10, 9, 8, 7 उल्टे तरीके से प्रिंट करेगा वो। ठीक है, इसको रन करो, देखो उल्टे तरीके से वो प्रिंट किया। तो पहला वाला तो वो स्टार्टिंग पॉइंट है, द फर्स्ट आर्गुमेंट्स विल बी व्हाट, स्टार्टिंग पॉइंट, सेकंड आर्गुमेंट्स द डेस्टिनेशन पॉइंट, एंड द थर्ड आर्गुमेंट्स इज व्हाट, इट्स ऑलवेज स्टेप्स, that how much steps you want to either increment or decrement that you have to give here. Okay, so we have passed here minus 1. लेकिन यहाँ पे difference नहीं बना। What? बोले difference नहीं बना, मतलब 10, 8 और फिर 6 होना चाहिए, मतलब वो difference नहीं बना। कैसे नहीं हुआ? 1 का difference तुझे नहीं दिख रहा? 10 में 1 difference नहीं हो रहा, देखो कैसे नहीं हुआ, 10 में 1 इन डिफरेंस करो, 9 होगा ना, 9 के बाद 8, 8 के बाद 7, 2, 1 को इसलिए नहीं लेगा क्योंकि 1 से लास्ट वाले तो हाँ, मैं 2 थोड़ी ना लिख रहा हूँ, तो मान लो तुम 2 लिखते तो फिर तेरा 2 का घटा दे, देखो 10, 8, 6, 4, 2 तक है ना। ठीक है, चलो किधर चले गया फाइल, ओके फॉर द टाइम बीइंग जस्ट आंसर बताना फिर से। मैं 10 1 माइनस 2 तक जा रहा हूँ, लेकिन अब मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे 1 और यहाँ पे लिख रहा हूँ 10 और यहाँ पे लिख रहा हूँ माइनस 3, तो तुम लोग अच्छे तरीके से सोच समझ के बताओ कि क्या आंसर आएगा, क्या एरर देगा या क्या बनाएगा। एरर देगा। अच्छा, और सेकंड ऑब्जर्व कोई और वन देगा, गर्ल्स में ऑब्जर्व करो कोई, इनफिनाइट क्या वो तो पर कभी पहुंचेगा नहीं, तो 1 से 10 तक जाना है, 1 से 9 तक जाना है और -3 का स्टेप लेके 0। मोर आंसर 0, और किसी का आंसर अभी तक सही नहीं है। अच्छा 0 क्या, 0 मतलब क्या, 0 प्रिंट करेगा ये तुम बोल रही हो? हाँ। और कोई मोर, एनीवन मोर हु कैन गेस इट, देखते हैं किसका सही होता है। एरर, ओके इसमें कुछ प्रिंट ही नहीं करेगा वो, देखो कुछ नहीं प्रिंट किया ना, एरर दिया ना ही कुछ प्रिंट किया,
तो इन्होंने ये क्या किया कि उसको वन से स्टार्ट करना था और स्टेप लेना -3। तो जैसे वो -3 पीछे हटेगा तो वन से -3 घटाओ तो कितना होगा, -2 ना, -2 ना, लेकिन वो जाना उसको आगे की तरफ, जाना है उसको आगे की तरफ, और वो बोल रहा है कि -2 वाले को उठा के लाओ। वन से लेकर 10 तक जाना है उसको आगे की तरफ और वो स्टेप्स ले रहा है -3 पीछे की तरफ, तो वो काम ही नहीं करेगा, उसके अंदर कोई एक भी एलिमेंट आया ही नहीं। समझ आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूं? वन से लेकर हाँ 10 तक गया, लेकिन अब उसको 3 स्टेप बोल रहा है पीछे जाते तुम, वो पीछे उसको मतलब रेंज हमने दिया आगे की तरफ और स्टेप्स दे दिया पीछे की तरफ, तो उसके अंदर कुछ आ ही नहीं पाया। और जब कुछ नहीं आ पाया तो वो कुछ प्रिंट नहीं किया, है ना? अच्छा और ऑब्जर्व करो, और कुछ है नहीं रेंज में कुछ खास, इतना ही बेसिक है। अच्छा अब मैं अगर यदि यहाँ पे लिख दूँ, एक बार लिख के देखो, तो -11 अब तो काम करनी चाहिए ना, देखते हैं। काम कर गया, 3 3 स्टेप्स पीछे चले गया, काम कर दिया बेचारा, है ना? यही चीज है। तो रेंज फंक्शन समझ में आया, कहीं दिक्कत है रेंज हाँ फंक्शन? तो ये था हाँ डिटेल्ड रेंज फंक्शंस का मतलब। अब तुम लोग परफॉर्म रेंज फंक्शन से कभी घबराहट नहीं होगी कि कैसे काम करता नहीं करता है। तो रेंज इज एक्चुअली अ व्हाट, ए क्लास। रेंज इज एक्चुअली अ सीक्वेंस। रेंज इज एन एट्रिबल ऑब्जेक्ट। रेंज इज अ ग्रुप ऑफ इंटीजर ओनली, है ना? एंड हाउ टू क्रिएट एन ऑब्जेक्ट, वी हैव सीन इट, है ना? वी हैव सीन इट एंड द डिफरेंट काइंड्स ऑफ ऑपरेशंस इनसाइड द रेंज फंक्शंस, है ना? लाइक लाइक रेंज के फंक्शंस में वन आर्गुमेंट्स A1 लिखता हूँ, एक आर्गुमेंट्स देंगे तो हाउ इट विल वर्क्स। रेंज में दो आर्गुमेंट्स डालेंगे A1 एंड A2 एंड हाउ इट विल वर्क्स। एंड रेंज में विल पास द 3 आर्गुमेंट्स देन हाउ इट विल वर्क्स। ऑल द सिचुएशंस आई हैव एक्सप्लेन्ड एंड अबाउट द नेगेटिव स्टेप्स दैट आई हैव आल्सो एक्सप्लेन्ड, है ना? अबाउट द नेगेटिव स्टेप्स, हाउ कैन यू बी टेक द नेगेटिव स्टेप्स इन द रेंज दैट आई हैव आल्सो एक्सप्लेन। नेगेटिव स्टेप्स कैसे लेंगे, माइनस सिर्फ लगा देंगे, है ना? तो दैट वी हैव डील्ड, इट्स फाइन, परफेक्ट। तो दैट इज ऑल अबाउट व्हाट, दैट इज ऑल अबाउट योर रेंज डाटा टाइप, इट्स ओके। ठीक है, ये कंप्लीट। अब मैं नेक्स्ट डाटा टाइप स्टार्ट कर रहा हूं, दैट इज द लिस्ट। एंड अनदर डाटा टाइप इज व्हाट, दैट इज द लिस्ट। 2 दिन चलेगा पूरा लिस्ट का, तो आज थोड़ा थोड़ा बेसिक समझ लेते हैं। तो लिस्ट इज आल्सो व्हाट, लिस्ट इज आल्सो अ क्लास, लिस्ट इज आल्सो अ क्लास, ओके। एंड लिस्ट इज आल्सो अ सीक्वेंस, लिस्ट इज आल्सो अ सीक्वेंस, लिस्ट इज आल्सो अ क्लास, लिस्ट इज आल्सो अ सीक्वेंस, लिस्ट इज आल्सो एन एट्रिबल। लिस्ट इज आल्सो एन व्हाट, एट्रिबल। इट एट्रिबल का मतलब क्या बताया थी कि हर एक एलिमेंट को हम एक्सेस कर सकते हैं वन बाय वन, दैट इज व्हाट एट्रिबल। इसका मतलब लिस्ट भी कुछ ऐसा चीज होगा जिसके अंदर बहुत सारा डाटा होगा अलग अलग टाइप का। लिस्ट नाम से ही आता है ना, लिस्ट मतलब बहुत सारा चीज लिस्ट उसके अंदर होगा। तो दैट इज एक्चुअली अ सीक्वेंस एंड दैट इज एक्चुअली अ व्हाट, एट्रिबल। इट मींस व्हाट, वी कैन एक्सेस इट वन बाय वन, राइट? द नेक्स्ट थिंग इज व्हाट, लिस्ट एलिमेंट, लिस्ट एलिमेंट कैन बी इंडेक्स्ड, कैन बी इंडेक्स्ड। ये नया टर्म आ गया, मतलब क्या, लिस्ट में कौन किस जगह पे है
वो चीज हम जान सकते हैं, रेंज में नहीं जान सकते थे कि सेकंड वाले पोजीशंस पे कौन है, इस चीज की गारंटी मतलब ऐसे तो तुम अनुमान लगा पाओगे लेकिन एक्सेस नहीं कर पाते थे कि थर्ड में कौन आएगा, फोर्थ वाले पे कौन आएगा, यू कांट डू एनीथिंग मोर, बट इन अ लिस्ट यू कैन डिराइव इट, यू कैन एक्सेस द एलिमेंट बाय इंडेक्स वाइज, इट मीन्स व्हाट, इन द फोर्थ एलिमेंट, इन द फोर्थ इंडेक्स व्हाट एलिमेंट इज प्रेजेंट, यू कैन एक्सेस इट एंड प्रिंट, और यू कैन परफॉर्म सम काइंड्स ऑफ वर्क इन द एलिमेंट्स इन द फोर्थ इंडेक्स. ओके, सो लिस्ट इज, लिस्ट कैन बी इंडेक्स्ड, मतलब उसको नंबरिंग कर सकते हैं कि पहले नंबर पे ये है, दूसरे नंबर पे वो है, समथिंग लाइक दैट. एंड द नेक्स्ट पॉइंट अबाउट द लिस्ट इज व्हाट, लिस्ट इज ग्रोवेबल, लिस्ट इज ग्रोवेबल एंड श्रिंकेबल. कहने का मतलब लिस्ट एक बार बना लिए तो ऐसा थोड़ी ना उसको चेंज नहीं कर सकते हैं. घर पे ऐसा होता है कि मार्केट जाना, अब भाई या फिर बहन से पूछे कि भाई क्या क्या लाना तेरे लिए, बोल, उन्होंने बोला ये ले दे, उसे फिर बाद में आया कि थोड़ी देर बाद में आया, लिस्ट बना लिए, थोड़ी देर बाद में क्या ये भी ऐड करो, ये भी खरीद लेना, अब तुम उसको क्या बोलो कि लिस्ट एक बार बना लिए कुछ नहीं कर सकते उस पे, है ना. ये तो तभी बोलेंगे जब मेरा मन ना हो खरीदने का, लेकिन बोलना क्या चाहिए कि चलो ठीक है ऐड कर लेते हैं लास्ट में, ये चीज हम खरीद लेंगे. ठीक है, तो लिस्ट को हम बढ़ा भी सकते हैं और घटा भी सकते हैं. मान लो उन्होंने भाई ने बोला इस चीज की जरूरत नहीं, बाद में इसको खरीद लेंगे, आज के आज छोड़ दो, तो लिस्ट को उस नंबर को काट भी सकते हैं हम, जिसको हमको परचेस नहीं करना है लिस्ट से हटा भी सकते हैं. तो इट मीन्स व्हाट, लिस्ट से हटाई किसी चीज को तो लिस्ट घट गया, लिस्ट के एलिमेंट्स, और बढ़ाई किसी को तो लिस्ट का एलिमेंट बढ़ गया. तो इन अदर वर्ड्स यू कैन से दैट द लिस्ट इज ग्रोवेबल एंड श्रिंकेबल, राइट. और मोर थिंग फॉर द लिस्ट इज व्हाट, लिस्ट इज हेटरोजीनियस, लिस्ट इज व्हाट, हेटरोजीनियस, लिस्ट कैन बी हेटरोजीनियस. लाइक अब एक ही तरह का एलिमेंट परचेस करूं ये जरूरी थोड़ी ना है. अब भाई के लिए गया तो अब भाई बुक बोला तो सिर्फ बुक ही लाऊंगा, है ना, कुछ खाने वाला भी सामान लेते आएंगे, कुछ घर के लिए, कुछ मम्मी बोली कि चलो कुछ किचन का सामान से लेते आना, तो वो अलग चीज है. हेट्रोजीनियस एलिमेंट्स मीन व्हाट, लिस्ट कैन बी हेट्रोजीनियस मीन्स डिफरेंट अ वैरायटी ऑफ थिंग्स यू कैन लिस्ट आउट इन योर लिस्ट. तो लिस्ट कैन बी हेट्रोजीनियस, लेकिन इनसे पहले जो रेंज पड़े, क्या रेंज, रेंज हेट्रोजीनियस था क्या, रेंज हेट्रोजीनियस था क्या, डिफरेंट टाइप्स ऑफ डाटा टाइप्स में रख सकते थे क्या, नहीं ओनली इंटीजर, या ना ओनली इंटीजर, राइट. लिस्ट इज व्हाट, हेट्रोजीनियस मींस लिस्ट कैन बी हेट्रोजीनियस, लिस्ट एलिमेंट कैन बी हेट्रोजीनियस, लिस्ट इज हेट्रोजीनियस ये कोई मतलब नहीं बनता है, यू कैन से दैट लिस्ट कैन बी हेट्रोजीनियस. कैन बी हेट्रोजीनियस, राइट. So that is the some points about the list. The next thing you will ask about the list is what? How to create the list? What your answer will be? बोले करके बताइए ना, हम थोड़ी ना जानते हैं. बोले ठीक है. Let me show you. ये range कैसे बनाए थे आपको पता चल गया. List कैसे बनाते देख लेते हैं. तो list का नाम हम मान लो K1 रखते हैं. एक K1 नाम की चीज है लिस्ट. तो लिस्ट बनाने के लिए फर्स्ट यू हैव टू पुट दिस स्क्वायर ब्रैकेट एंड इनसाइड ब्रैकेट व्हाटएवर यू वांट टू राइट इनसाइड द लिस्ट यू कैन व्हाटएवर यू वांट टू स्टोर यू कैन स्टोर इट. सपोज यू योर मदर आस्क्स यू दैट डियर सन जस्ट गो टू द मार्केट एंड परचेस्ड व्हाट ब्रेड, जस्ट परचेस ब्रेड. Second thing, you have to purchase milk, yeah, milk. And the third thing that you should purchase some kinds of soaps. And many more thing, like just remind me a kind of thing. Remind me something more. What? Three. Okay. 4+5J. Various information you can write down, right? Floating value 3.6.5. 6.5.
कॉम्प्लेक्स वैल्यू आई है पुटेड इट, इंटीजर वैल्यू आई है पुटेड इट, आई है पुटेड स्ट्रिंग वैल्यू, है ना. दिस डिफरेंट काइंड्स ऑफ डाटा आई है लिस्टेड इन माय लिस्ट. ओके, सो दिस इज हाउ माय लिस्ट हैज क्रिएटेड, दिस इज हाउ माय लिस्ट हैज व्हाट क्रिएटेड. ओके, एंड द नेक्स्ट थिंग इज व्हाट, द नेक्स्ट थिंग दैट हाउ कैन आई एक्सेस इट. इसमें अंडर रूट 3 नहीं हो सकता है? नो, अंडर रूट का सिंबल कैसे लिखोगे? वो तो एसक्यूआरटी, वो फंक्शंस में आ जाएगा ना, तो इसके अंदर कुछ फंक्शन थोड़ी ना लगा सकते, वो डाटा थोड़ी ना हुआ. अंडर रूट 5 तुम लिखोगे तो 5 एक फंक्शंस की तरह काम कर रहा है, मतलब 5 को हम एक फंक्शंस के अंदर डाल देंगे. कौन सा फंक्शंस में डाले हैं? स्क्वायर रूट वाले फंक्शंस में डाले हैं, तो वो फंक्शंस यहां पे थोड़ी ना डाल देंगे. रूट 5 डाटा है क्या? रूट 5 इज अ डाटा है क्या? तो रूट 5 तो खुद एक परफॉर्म में डल गया है, रूट वाले फंक्शंस है, रूट एक फंक्शंस है, वो थोड़ी ना चलेगा यहां पे. ठीक है, राइट. व्हाट आई वाज टेलिंग कि आई हैव क्रिएटेड अ लिस्ट, सिंपल, आई हैव क्रिएटेड अ लिस्ट, दैट्स डन. बट हाउ कैन आई एक्सेस इट? आई कैन एक्सेस इट बाय द सेम प्रोसेस दैट वी यूज्ड टू डू टू फाइंड आउट द ईच एंड एवरी एलिमेंट फ्रॉम द रेंज. ओके, so for I in what? But I will write here. Can anyone suggest? List. K1. Because my list name is what? K1. Okay. And I will put the semicolon and I will print what? I will print K1. For the time being, I just want to save it and run it. Just see here. Just observe here. इन्होंने हमारे लिस्ट को इस तरीके से प्रचार कर दिया, लगता है कि कितने टाइम्स वो प्रिंट कर दिया, है ना. एक टाइम नहीं, 1 2 3 4 5 है, मतलब ये लूप देखो क्या हुआ कि K1 लूप किस तरीके से ये काम किया कि K1 वाले चीज को ये प्रिंट कर दिया, ये पूरा लिस्ट. जब भी K1 हम रिप्रेजेंट करेंगे तो इसमें पूरा हो जाएगा, रेंज में ऐसा नहीं होता. था डिफरेंस समझना कि रेंज हम जैसे यहाँ पे लिखते थे, रेंज का वेरिएबल एक एक एलिमेंट उठ उठ के आता था आई के पास और वो प्रिंट होता था. लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है कि K1 ही पूरा उठ के आई के पास पहली बार आया, K1 ही पूरा उठ के इसके पास आया और वो प्रिंट हो गया. और कितने टाइम्स वो प्रिंट हो रहा है? रन करो और ऑब्जर्व करो. 1 2 3 4 5 6. अब देखो, अब यहाँ पे काउंट करो कि कितने एलिमेंट्स हैं. 1 ब्रेड मिल्क, 2 3 4 5 6, 6 एलिमेंट थे तो वो 6 बार प्रिंट हो गया, पूरा लिस्ट ही 6 बार प्रिंट हो गया. तो ये रेंज जैसा काम नहीं किया, बिहेवियर नहीं किया, ये थोड़ा हट के इसका माइंड ही अलग है लिस्ट का. तो इन्होंने क्या किया, पूरा लिस्ट को ही उठा के लेते आया और उतने टाइम्स प्रिंट कर दिया कि जितना लिस्ट के अंदर जितने टाइम्स एलिमेंट है, जितना एलिमेंट है. तो ये तो फिर गलत बात है ना, एक काम क्या किया फालतू का, इतना प्रिंट कर दिया, देखने में भी अच्छा नहीं, काम का भी नहीं. 6 बार प्रिंट करा के हम क्या करेंगे, है ना. तो ये मेरा काम हुआ नहीं. बट इससे जानकारी तो मिली कि लिस्ट लिस्ट हैज अ डिफरेंट काइंड ऑफ बिहेवियर. ओके, इसको इरेज कर देता हूँ, इनसे मेरा काम हुआ नहीं. आई विल अप्रोच सम अदर अदर काइंड्स ऑफ व्हाट अप्रोच टू यू नो दैट अप्रोच टू एक्सेस द एलिमेंट्स इनसाइड द लिस्ट. इट्स ओके. So how can you access it? You can access it by putting an index. Suppose I just want to access it, the first member of my list. So what I will write? I will write print K1. I will put a parenthesis and inside that square bracket I will put 0. I will put 0 and I will close it. So K0 का मतलब क्या हुआ? जीरो मतलब यहाँ हमेशा वन से स्टार्ट, जीरो से स्टार्ट होती है इंडेक्स. तो K0 लिखने का मतलब पहला वाला इंडेक्स और उसको प्रिंट करेगा. तो लेट मी रन इट एंड शो यू. ब्रेड प्रिंट होना चाहिए था ना, देखो ब्रेड प्रिंट हो गया. तो ये देखो इस तरीके से काम किया कि वन बाय वन हम एक्सेस इसको कर सकते हैं. प्रिंट प्रिंट K1. अब दूसरा वाला हम एक्सेस करना चाहते हैं तो व्हाट आई विल राइट K1. टाइमिंग जस्ट आई एम रनिंग इट. तो इस तरीके से हम ब्रेड मिल्क हो गया, है ना. सारे को एक्सपेरिमेंट मतलब करना चाहते हैं तो सारे एलिमेंट, सारे इंडेक्स को हम यहाँ पे करेंगे. ठीक है, सारे इंडेक्स को हम कर देंगे.
इस बार, ये तो हम इस बार ब्रैकेट खाली रखिए, ब्रैकेट खाली रख के प्रिंट कीजिए। मैं ब्रैकेट क्या खाली रखूं, कहां पे खाली रखूं बोलो? वो वन और जीरो वाला, ये पूरा खाली रख दो ना, ये तो मीनिंगलेस बातें हो गई ना, ये तो पूरा मीनिंगलेस बातें हो गई। क्या मतलब खाली, ऐसे रन करके दिखा देता हूँ तुझे, तो मीनिंगलेस बातें, ये बोला इनवैलिड सिंटैक्स। बस सोच के देखो कि तुमने वो K1 K1 तो बोला लेकिन इंडेक्स दिया ही नहीं, K1 का क्या मतलब, बोल दिया सिर्फ लिस्ट, लिस्ट का क्या भाई, पहला नंबर चाहिए, दूसरा वाला चाहिए, तीसरा वाला चाहिए, वो तो वही वाली बात होगी कि लिस्ट में वो चीज़ क्या बताओगे ना, कि लिस्ट में हमको ये वाला चीज़ हमको चाहिए, तो तुम वो बताना पड़ेगा ना, यहाँ पे जीरो और यहाँ पे वन, अदरवाइज इट विल गिव द सिंटैक्स इनवैलिड सिंटैक्स, सिंटैक्स एरर। Have you understood Siva? Okay. ठीक है, तो how can we access the different elements of the list that we have done? तो लेकिन how to access? क्या? Hello. Tell me. हाँ बोले ना, लेकिन वो वो छोगो ये रो वाइज और छोगो कॉलम वाइज प्रिंट कर दिया था, सिंगल लाइन में प्रिंट नहीं हुआ, जैसे ब्रेड मिल्क सोप और वो थ्री। हाँ वो सब भी होगा, वो होगा, टेंशन क्यों ले रहे हो, हम बस एक्सेस करना बता रहे हैं। तो ऐसा तुम चाहते हो कि एक ही लाइन में सारा एक हो जाए प्रिंट, यही तुम चाह रहे हो, लिस्ट का जितना भी मेंबर है सारे एक ही बार में एक्सेस करना, नेक्स्ट लाइन में सब होगा, सब होगा। टॉपिक बड़ा है, मैं बोला कि दो दिन चलेगा लिस्ट, अभी लिस्ट में बहुत चीज सीखेंगे, लेकिन अब पढ़ाने का भी कुछ मतलब होता है ना, फ्लो होता है, तो हम माइंड में जिस फ्लो पे आए, अब जहां मन तहां से बता दूंगा कॉन्सेप्ट, तो तुम लोग के माइंड में भी एंट्री नहीं करेगा, तो दैट इज हाउ एक एक करके एक्सप्लेन कर रहा हूँ। तो हाउ टू क्रिएट अ लिस्ट, हाउ टू एक्सेस द लिस्ट दैट वी हैव सीन, ऐसा हुआ कि कोई भी टॉपिक खत्म हो और उस पर तुम लोगों को कुछ डाउट रह गया हो, छोड़ेंगे ही नहीं, है ना? तो हाउ टू एक्सेस द एलिमेंट दैट वी हैव डन, ओके, एंड द नेक्स्ट थिंग, द नेक्स्ट थिंग, द कॉन्सेप्ट ऑफ नेगेटिव इंडेक्स दैट यू कैन परफॉर्म, कॉन्सेप्ट ऑफ नेगेटिव इंडेक्स दैट यू कैन परफॉर्म हियर। एक अब तुमको पीछे से अगर यदि, अरे ठीक है, अब मुझे इधर से एक्सेस करना था, अब माइनस वन लिखता हूँ, तो इधर से एक्सेस करने के लिए जीरो से स्टार्ट नहीं लिखते, माइनस जीरो कब कुछ वैल्यू नहीं होता, अगर यदि 6.5 को अगर यदि एक्सेस करना चाहते तो माइनस वन लिखेंगे, है ना, और उसके पीछे वाले को तो माइनस टू लिखेंगे, तो अब क्या प्रिंट होना चाहिए 6.5 और ये वाला, तो माइनस लिखने से वो उल्टे तरीके से चलने लगता है। जस्ट रन करो, देखो 6.5 प्रिंट कर दिया, 4.5 ये कर दिया, है ना? तो कॉन्सेप्ट ऑफ नेगेटिव इंडेक्स क्या है, कि नेगेटिव इंडेक्स विल स्टार्ट फ्रॉम व्हाट, द लास्ट पोजीशन, एंड इट विल प्रिंट अकॉर्डिंगली, ओके। नाउ द थिंग इज हाउ टू एडिट द लिस्ट एलिमेंट, सपोज योर ब्रदर आस्क्ड यू that something that I want to change what you have written in place of two, मतलब second वाली जगह पे हम जो कुछ भी लिखो उसको change करो, उसके बदले में ये चीज लेते आओ, है ना? तो मान लो suppose your mother asked you that market से apple लाना है 1 kg, and for the time being her mind changes or say that oh no that you cancel that 1 kg apple and replace it by 1 kg something else, okay? So what you will do? You have to change na list. So यहाँ पे काट थोड़ी ना सकते हैं programming में, हाँ तो pen pencil से काट सकते हैं। तो how to edit the list element? How to edit the list element? कैसे करेंगे? देखो, suppose what I have to do, K1
हमको पहला वाला एलिमेंट, हमको दूसरा वाला ठीक है के वन मिल्क के जगह पे कुछ दूसरा चीज खरीदना था, के वन सॉरी वन होगा ना जीरो के बाद वन, ठीक है के वन की जगह हमको क्या करना है कुछ अलग चीज। तो मान लो मिल्क की जगह हमने खरीद लिया एप्पल, ठीक है मिल्क की जगह पे हमने डाल दिया एप्पल, ठीक है तो ये एप्पल हो चुका होगा। अब तुम प्रिंट करो, प्रिंट ए वन, इसके अंदर वन डालो, अब प्रिंट करो, देखो एप्पल हो गया ना। अब मिल्क वो शो नहीं करेगा। तो इस तरीके से हमने एलिमेंट को, पहले तो हमने लिस्ट बनाया, लिस्ट बना के एक एक को एक्सेस करना सीखा, और एक्सेस करने के साथ साथ ही हमने सीखा कि किसी भी चीज को एडिट कैसे करेंगे, ठीक है तो इस तरीके से हम लोग एडिट करेंगे, ठीक है। लेकिन लेकिन अब हम चाहते हैं कि मेरा लिस्ट है ठीक है, जितना है वो ठीक है, पर उसी लिस्ट में किसी और चीज को ऐड करूं, और भी चीज को ऐड हो, फिर से नया लिस्ट नहीं बनाओ, उसी ही लिस्ट में केवन वाले लिस्ट में कुछ चीजें ऐड करो, या फिर कुछ चीजें को डिलीट कर दो, सॉरी कुछ चीजें को ऐड करो। तो ऐड जनरली कैसे करोगे आप, मैं बोलूं कि ऐड करो तो लास्ट में ऐड करते हैं ना लिस्ट में। अब हम नहीं बोल रहे कि नहीं दो नंबर पे ये वाला लिस्ट कर दो, बाकी बात जितना भी उसको रहने दो फिर सीक्वेंस में। तो दो नंबर वाले दो पोजीशंस वाले पे ही ऐड करो। ऐड करने का भी दो तरीका हो सकता है, एक तो बोलेगा कि लिस्ट के बाद में ऐड करो, लास्ट से मतलब 6.5 है उसके बाद ऐड हो जाए, या फिर तुम बोलोगे कि नहीं पहला नंबर पे ही ऐड करो जो हम बोल रहे हैं, बाकी को पीछे करो, मतलब पहला वन नंबर में ब्रेड है तो वन नंबर पे हम जो बोल रहे हैं वो लिखो, अब ब्रेड अब मिल्क ये सबको दूसरा तीसरा चौथा कर दो। तो दो तरीके से ऐड कर सकते हैं, एक तो मेरा मन का मतलब जिस पोजीशंस पे हम ऐड करना चाह रहे हैं वो, या तो लास्ट में मतलब जो चीज भी बोलेंगे वो 6.5 के बाद ऐड हो जाएगा। तो दिस टू टाइप्स ऑफ एडिशन यू कैन परफॉर्म इनसाइड अ लिस्ट, बट हाउ, बट हाउ, ओके। नेक्स्ट थिंग, द नेक्स्ट थिंग, सपोज यू हैव ए डाटा, जस्ट फॉर द टाइम बीइंग जस्ट लिसन एंड आई विल मूव द नेक्स्ट डे, दैट इज द टुमारो, जस्ट 5 मिनट जस्ट लिसन। सपोज यू हैव अ लिस्ट and same kind of data that is integer or float, something numeric data type, and you have to find out the sum of all the integer value whatever present inside the list. So how will you find at once, ek hi time pe kaise find out karenge? Suppose we have a list of a same kinds of data type like integer or float, means number, you are dealing with a number and you have to find out the maximum, hai na, pure list mein sabse bada kaun hai, है ना, तो विच एलिमेंट इज अ मैक्सिमम इन योर लिस्ट, मिनिमम इन योर लिस्ट, तो दैट यू कैन डू इट विद अ सिंगल कीवर्ड, ओके। सो वी विल डील विद द नेक्स्ट थिंग दैट सपोज यू हैव अ लिस्ट एंड यू हैव अ लिस्ट एंड यू जस्ट वांट टू प्रिंट इट नॉट फ्रॉम द फर्स्ट टू द लास्ट, यू जस्ट वांट टू प्रिंट इट फ्रॉम द इन द रिवर्स साइड, मीन्स फ्रॉम द लास्ट टू द फर्स्ट। ऐसा हम लोग क्वेश्चन किए थे ना, याद करो, फ्रॉम द लास्ट से हमको प्रिंट करना था ऑड नंबर को, कैन एनीवन रिमेंबर प्रीवियस? तो उसमें कुछ हम लोग लगा रहे थे ना लिस्टिंग का कॉन्सेप्ट, तो उस समय जिसको समझ नहीं आ रहा था तो वो लिस्ट में हम लोग कंफ्यूजन क्लियर हो जाएगा। तो दैट वी कैन डू बाय अ सिंगल कीवर्ड्स, दैट लिस्ट डॉट रिवर्स लगा के काम करेंगे, ठीक है। अब देखो ये तो ठीक है, अच्छा अब हुआ क्या, इसको मैं प्रिंट कर रहा हूं और एक बार फिर से मैं फॉर लूप चलाता हूं, फॉर आई इन के वन, फॉर आई इन के वन आई एम जस्ट प्रिंटिंग इट, प्रिंट आई, अब इसको रन करो। शिवा तेरा आंसर मिला? हाँ। अरे
किस तरीके से हम अलग अलग एलिमेंट को करेंगे। हम पहले एग्जांपल में क्या दिखाए थे और अभी क्या दिखाए, ये कोई डिफरेंस बता सकता है? पहले रॉ में सारा एक ही साथ हो जाता था, अभी बारी बारी से सब अलग अलग एक एक हो रहा। ये क्या थे वो तो ठीक है, वो तो ठीक है, लेकिन किए क्या थे वहां जो कि वो हो गया था और अभी ये हो रहा है? पहले वहां क्या प्रिंट किया के था वन वो किए थे और अभी प्रिंट आई किए हैं। तो दैट इज द डिफरेंस, दैट इज द डिफरेंस, राइट, है ना? तो शिवा का भी आंसर मिल गया कि एक ही साथ हम कैसे कर सकते हैं। अब शिवा बोला कि नहीं हमको एक ही लाइन में चाहिए, बोले ठीक है इंड वाला चीज बताए ठीक है, लगा दे इंड इक्वल लगा देंगे, काम खत्म हो जाएगा। कुछ भी कर सकते हैं, लिस्ट जब बनाए तो अपने अकॉर्डिंग करेंगे ना काम। देखो ब्रेड मिल्क सोप 3 4 5 6 आ गया ना, चाहते हैं हम ये चेंज हो मेरा कोमा से, लो कोमा से हो जाएगा। देखो ब्रेड मिल्क सोप सब कुछ भी कर सकते हैं, तो दैट इज द थिंग, राइट। तो कल लिस्ट खत्म कर देंगे जो कुछ भी बचा हुआ रहेगा, है ना? तो अभी दो चार दिन 3 4 days अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एंड बहुत अच्छे सब अच्छा सब टॉपिक खत्म हो जाएगा, एंड दैट इज द बेस ऑफ द पाइथन। इफ यू मिस्ड दिस टाइप्स ऑफ इफ यू डजंट नो हाउ टू डील विद द लिस्ट, हाउ टू डील विद द रेंज, हाउ टू डील विद द टपल, हाउ टू डील विद द सेट, हाउ टू डील विद द डिक्शनरी, पाइथन में कुछ नहीं सीखे। मतलब यही तो पाइथन का है मेन, मतलब बेसिक्स में, बेसिक्स से थोड़ा उठ के, तो बेसिक्स तो हम लोग सीख ही चुके हैं, अब जो सीख रहे हैं वो पाइथन का मेजर सब टॉपिक है, लाइक द रेंज, लिस्ट एंड सेट टपल डिक्शनरी एंड समथिंग एल्स। ओके, सो दैट इज द थिंग एंड वी विल मूव व्हाट द नेक्स्ट डे, बट फॉर द टाइम बीइंग लेट मी सेव इट। ओके आई हैव जस्ट टेकन इट, let me save it 12.1, sorry 12.2. anyone has performed the command prompt work, anyone? once again, yes, किसी ने किया command prompt से एक program को run, किसी ने किया था python वाले को? नहीं, मेरे में जावा का नहीं ना है फाइल, दूसरा से करते हैं तो आगे जाके फंस जाते हैं। पाइथन के तुझे, हमने तो दोनों का बनाया था ना, हम जावा का कहां बताए थे कि सिर्फ जावा से ही डील करना है, हम तो जावा का भी बता दिए। हम ये थोड़ी ना बता, हम जावा का इसलिए बताए कि हम जावा में वो चीज सीखे। अभी पाइथन जब हमको आता था तो हमको भी, मुझे भी नहीं आता था, हम तो पाइथन का भी करके एग्जाम्पल भेजे हैं ग्रुप में शायद, देखो मतलब देखिए सारे लोग पाइथन का भी तो भेजे है ना, सीडी सीडी करके जाते थे लास्ट तक एकदम। कमांड प्रॉम्प्ट से भी प्रोग्राम को रन करना आना चाहिए। मैं रन करके दिखाऊं क्या एक बार? हाँ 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 करिए। तो जस्ट अ मिनट, ठीक है। अच्छा तो फर्स्ट थिंग दैट वी हैव टू गो टू द वेयर द ऑल द पाइथन फाइल्स हैव बीन केप्ट, तो हाउ कैन वी फाइंड इट आउट? वी हैव टू प्रिंट द पाइथन सेल, वी हैव टू गो टू द पाइथन फाइल, वी हैव टू ओपन दिस ऑल पाइथन फाइल्स वी हैव ओपन। ओके सो दिस ऑल पाइथन फाइल्स आर स्टोर्ड इनसाइड इनसाइड दिस। बट बिफोर दैट तो देखो कि ये कहाँ कहाँ पे गया होगा। देखो ऊपर पे, देखो ऊपर पे देखते चलो, इस तरीके से इसका पाथ है, मतलब ऐसे ऐसे फाइल्स के वो अंदर है, ठीक है? तो व्हाट आई विल डू, देखो सबसे पहले सी ड्राइव के अंदर यूजर्स है, ये है ऐप डाटा है, लोकल है, प्रोग्राम से पाइथन से पाइथन 3.9 है। तो उसी तरीके से हम चलते जाएंगे तो वो प्रोग्राम के अंदर हम आ चुके होंगे। तो अब बताओ कि मुझे इतना सारा प्रोग्राम है, कौन सा प्रोग्राम रन करके देखना है? सपोज एक छोटा सा प्रोग्राम हम ओपन करते हैं, कौन सा ओपन करूं?
लेट मी ओपन इट. सपोज A1 वाला प्रोग्राम है, इसको हम ओपन करके देखते हैं इसके अंदर क्या है. इसके अंदर हम रखे हैं A इक्वल टू कार्तिक और A इक्वल टू दिव्यांशु, उस दिन प्रैक्टिस कर रहे थे ना, और वो दोनों का नाम हम प्रिंट कर रहे हैं. इसका मतलब A1 वाले को हम चलाएंगे जब कमांड प्रॉम्प्ट से, तो वो चलना चाहिए ना, प्रिंट दोनों का नाम करना चाहिए ना. चलो तो देखो. अच्छा इसका पाथ क्या था? सबसे पहले तो हम लोग जाते थे कहाँ पे? सी वॉल्यूम में, सी ड्राइव में. ठीक है, जस्ट अ मिनट. ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले एक कमांड होता है cd backslash. इनसे क्या होता है कि इनसे हम देखो ये सी ड्राइव में आ चुके हैं, है ना, सीडी बैकस्लैश से सी ड्राइव में आ चुके. अब हर एक हमको अगर डी, हमको अगर ऐसे मान लीजिए ई ड्राइव में जाना है तो सी ई लिखेंगे. हाँ, ई और कोलन लगाइए. ई ड्राइव है आप में? CDE, हाँ है. अच्छा तो ई, जैसे हम यहाँ पे डी और कोलन की, हम डी ड्राइव में चले जाएंगे. देखिए वह ना डी ड्राइव में, उसी तरह आप कीजिएगा ई कोलन. मेरे में एरर दिखा देगा, मतलब दिस सिस्टम कैन नॉट फाइंड द ड्राइव स्पेसिफिक. ठीक है, अच्छा अच्छा एक्चुअली लाइट चले गया अभी, वो ठीक नहीं लग रहा रूम में. अच्छा इसको कल देखते हैं. ठीक है, इसको छोड़, तुम लोग ट्राई करना, बस हम पूछ लिए ऐसे. हमने वो वीडियो रखे हैं देखने के लिए पर देखे नहीं है, तो देखेंगे. हाँ, ऐसे वीडियो में एक्सप्लेन किया, वो रिकॉर्डेड है, कोई प्रॉब्लम, बस पूछ लिए कि कोई. उसमें हम शुरू से कर रहे थे तो जावा वाला समझ में नहीं आ रहा था, एक बार सिर्फ पाइथन वाला बस आइएगा तो. हाँ ना, अभी जावा वाला समझ में आएगा नहीं, मतलब जावा का फाइल वगैरह हम बना चुके हैं और जावा में हम तो पाथ ही सेट कर दिए. मतलब देखो एक चीज है कि कमांड प्रॉम्प्ट से ज्यादा कोई खेलना नहीं, अदरवाइज इट विल चेंज योर प्रॉपर्टी, ये हानिकारक हो सकता है. तो ट्राई इसको उतना भी ज्यादा मत कर, मतलब करने लगना. इट विल मींस चेंज योर सिस्टम, मतलब वो इंटरनली चेंज कर लेगा, पता भी नहीं चलेगा कैसे चेंज हो गया, उल्टा पुल्टा काम करने लगेगा. तो अगर यदि किसी से नहीं हो रहा है तो लीव इट, इग्नोर इट, मतलब छोड़ दो काम करना, क्योंकि ये चेंज कर देता है पाथ को ही पूरा, वो पता नहीं चलेगा. तो इसको अच्छे तरीके से यूज हैंडल करने आना चाहिए. तो हम जावा में थोड़ा बहुत सीखे हैं तो पता है कि कहाँ कहाँ से क्या करना है, थोड़ा बहुत तो हैंडल हो जाता है. कभी कभी गलत अगर यदि एक बार हो जाएगा सिस्टम, तो वो फिर एडवांस सिस्टम में जाके जैसे लाइक समथिंग एल्स. देखो दिखाते हैं थोड़ा सा यूज करना, हम इसलिए नहीं बोलते हैं कि इसमें दिक्कत है. तो हम क्या करेंगे, पीसी पे राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे आएंगे प्रॉपर्टी पे आएंगे, और ये प्रॉपर्टी पे देखो कि एडवांस सिस्टम सिस्टम में आएगा. एडवांस सिस्टम सिस्टम में जाके देखो एनवायरमेंट वेरिएबल है. एनवायरमेंट वेरिएबल में देखो बहुत सारा चीज है यहाँ पे, तो वो एक भी चीज चेंज हो जाएगा ना तो काम ही उल्टा पुल्टा करने लगेगा. तो डोंट डू लाइक दिस. तो जितना काम है या फिर हम फोटो भेजे हैं ना, उस फोटो के अकॉर्डिंग ही करना. कुछ अपने अकॉर्डिंग करोगे तो कुछ अलग सा चेंज हो जाएगा, तो आई विल नॉट रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट. ठीक है, तो मैं इसे कैंसिल अभी कर रहा हूँ. तो ये सब कमांड प्रॉम्प्ट से खेलना मत. इट विल, इट माइट समथिंग, मतलब वो होगा कुछ नहीं, बस इधर का चीज उधर हो जाएगा तो बेकार का. वो चीज जब सीखेंगे काम करना होगा, क्योंकि जावा में देखो होता क्या, हम जावा में इस चीज को कमांड प्रॉम्प्ट पे ज्यादा फोकस इसलिए किया जाता है कि जावा में जिस तरीके से आईडी, पाइथन में भी हम आईडी यूज कराए क्या, पाइचरम वगैरह कुछ कराए क्या, नहीं ना, या फिर जुपिटर भी इसके लिए एक आईडी है, वो नहीं कराए. इसलिए नहीं कराए कि ये ऑफिशियल है, ये थोड़ा सा यूज करना ठीक लगता है तो ये करा लिए. लेकिन जावा में भी दो चीजें, दो आईडी है, एक है इक्लिप्स, एक है नेटबीन्स. तो होता क्या कि जावा का सिंटैक्स शुरू शुरू में, स्टार्टिंग समय में, मतलब अगर यदि जो लोग आईडी यूज करेगा लाइक इक्लिप्स और नेटबीन्स, मतलब जिस तरीके से हम सी में कोड ब्लॉक यूज करते हैं ना, तो आईडी इक्लिप्स और ये नेटबीन्स, जावा का आईडी इतना मतलब हमको फैसिलिटी देता है कि थोड़ा सा भी हम टाइप करते हैं वो पूरा वर्ड टाइप ही हो जाता है और उसका सिंटैक्स कॉम्प्लिकेटेड रहता. तो
तो वो चीज स्टार्टिंग समय पे बच्चे को याद नहीं हो पाता। जैसे कि हम लोग सिर्फ एक प्रोग्राम चलाने के लिए, सिर्फ प्रिंट लिखने के लिए वहां पे 3 वर्ड लिखना पड़ता है, सिस्टम डॉट आउट डॉट प्रिंट एलएन। तो वो छोटा छोटा चीज उतना बड़ा बड़ा चीज पे एक, यहाँ 1 वर्ड लिख देते तो वहां 3 वर्ड लिखना पड़ता है, तो वो सारा चीज याद हो हमेशा के लिए। तो वो इसीलिए वो यहाँ कमांड प्रॉम्प्ट में ही हर प्रोग्राम को रन करके कुछ दिन तक बिगनर्स को करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि सिर्फ इसमें नहीं करेंगे तो जिसको इसमें प्रॉब्लम होता है तो फिर, लेकिन इससे डील करना शुरू में, मतलब फॉर द बिगनर्स 1 महीने के लिए इसी में जावा प्रोग्राम करना चाहिए, जो कि अभी हम कर रहे हैं। अदरवाइज इससे खेलना नहीं ज्यादा, नहीं तो फिर दिक्कत हो सकता है। तो अभी छोड़ दो कमांड प्रॉम्प्ट वाली चीज, बाद में इसको देख लेंगे, डील कर लेंगे, ठीक है। तो फॉर द टाइम बीइंग, टाइम भी बहुत हो चुका है, कितने लोगों, अच्छा सारे लोगों, आज समझ में आया ना, आज का इम्पोर्टेंट भी था, तो वही चीज है। कल से लिस्ट स्टार्ट करेंगे, 2-4 दिन में लिस्ट, टपल से डिक्शनरी सारा खत्म हो जाएगा, ठीक है। किसी को कुछ बोलना हो तो बोलो अब, अदरवाइज तुम लोग जावा वगैरह का कहीं देखते नहीं हो ट्राई, यूट्यूब वगैरह में किस तरीके से सिखाते हैं, कभी ट्राई करना एक दो लेक्चर हाँ देखने का। देखते हैं। देखे हो, मतलब समझ में आया थोड़ा बहुत? हाँ मतलब एक वीडियो 2-3 बार देखना पड़ता है फिर आता है। हाँ अच्छा, समझ में आता है इसका मतलब, है ना? थोड़ा टफ है जावा और सब के कंपैरिजन। हाँ, वो मतलब बहुत ज्यादा टिपिकल हो जाता है, मतलब हम सोचो ना हाँ कि मतलब करीब करीब देखो बेसिक उसमें भी ना, मतलब करीब करीब तुम जावा जैसे जब करोगे ना अच्छे तरीके से, अच्छे टीचर से पढ़ लिए या फिर किसी अच्छे जहाँ पे कोई अच्छा है, तो उनसे करने के बाद क्या होगा कि एक बार तुझे समझ में आ जाएगा कि ये काम किस तरीके से कर रहा है। जावा पढ़ने से तुम्हारा सब लैंग्वेज से कंपेयर होने लगेगा, सी में काम कैसे करता था वो भी सीख जाओगे, सी प्लस प्लस में काम कैसे करता था वो भी सीख जाएंगे, पाइथन तो हटाओ ये तो आसान है थोड़ा, तो सब लैंग्वेज से कंपेयर होती चलता है। अब तुमको पता चलेगा अरे सी लैंग्वेज में ऐसे ऐसे काम होता था, वो क्यों करता, तो वो पता चलेगा तुमको जब जावा का डेप्थ में एंट्री करोगे, ये वर्ड यूज ही क्यों किए। एक प्रोग्राम में लिखने के लिए जावा में हमको लगता है कि 2 घंटा लगा, मतलब एक सिर्फ नेम प्रिंट, नेम तो वो प्रिंट तो हो जाएगा 5 मिनट में ही प्रोग्राम लिखा जाएगा नेम प्रिंट करने के लिए, लेकिन उसके हर एक वर्ड को समझना, लाइक क्यों लिखते हैं ये वर्ड ही प्रिंट, जैसे कि हम कोड ब्लॉक में लिखते हैं प्रिंट सिर्फ और कार्तिक लिख देते हैं प्रिंट है तो प्रिंट हो जाता है, लेकिन क्यों होता है वो जावा में 3 3 वर्ड लिखना पड़ता है, वो 3 वर्ड क्यों लिखते हैं, क्या कनेक्शंस है उसको कंपाइलर से, तो दीज ऑल थिंग्स जस्ट यू लर्न इन अ जावा। तो वो जावा में ऐसे यूट्यूब वगैरह में होता क्या है कि ठीक है यूट्यूब वगैरह में भी सीखोगे और वहां पे मतलब हम तो एक दो लेक्चर हम देखे यूट्यूब में, हम सोचते देखे कि वो सिखाता कैसे है, एक बार हम सीख लिए उसको देखे कि वो सिखाता कैसे है, तो हमको भी लगा तो मतलब लगता है कि उस समय पकड़ पाते हैं ना कि ये चीज इसका कनेक्शंस क्या है सीखने के बाद। तो जावा मतलब सीखना मतलब प्रोग्रामिंग में हो जाओगे, तो वही बोल रहे हैं कि 1-2 दिन तुम लोग देखना बस यूट्यूब में किस तरीके से सिखाते हैं, उसके बाद मुझे बताना कि समझ में आया या फिर आता है या फिर बाउंस करता है। एक दो इधर उधर ट्राई करना, यूट्यूब वगैरह में किसी का वीडियो देखना तो लगेगा कि मतलब क्या समझ में आता है या नहीं। तो ये तुम लोगों का हम कोर्स खत्म करेंगे 20th को, और मेरे अकॉर्डिंग अगर दीदी सोचे हम जावा 21 से स्टार्ट करेंगे, ठीक है 21 से, ठीक है इफ यू वांट टू कंटिन्यू विद मी तो स्टार्ट कर देंगे, और जावा में टाइम लगेगा, टाइम लगेगा, और आई थिंक जितना जल्दी, पाइथन बहुत आसान है, ये नहीं मत सोचना कि पाइथन इतना जल्दी खत्म क्यों हो गया, पाइथन ऐसा ही हाँ है, जावा इसमें ज्यादा करना कुछ, है। हाँ इसमें ज्यादा कुछ पढ़ने को है नहीं, जैसे कि लिस्ट पढ़ाएंगे, टपल पढ़ाएंगे, डिक्शनरी पढ़ाएंगे, और ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड भी है पाइथन, ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड का भी कॉन्सेप्ट है, लेकिन कुछ खास है नहीं, मतलब हमको लगता है कि एक दो दो दिन में एक एक टॉपिक खत्म हो जाएगा, जिस तरीके से आज लिस्ट बोले ना 2 दिन में खत्म हो जाएगा, तो ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड चीज का भी पांच पांच टॉपिक है, लाइक इनकैप्सुलेशंस, हेरिटेंस,
और ये भी है, तो वो खत्म हो जाएगा 20 तक में। तो 20 आने में भी टाइम है यार, बहुत टाइम है, और यही चीज है। तो चलो, तो आज लीव करता हूँ मैं, और बाकी देखेंगे हम लोग फिर नेक्स्ट डे, ठीक है? तो मैं क्लास को एंड करता हूँ, बाय।